نحمده ونصلي على رسول الكريم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویورز آج ہم بہت سارے لوگوں کی جو اپنا ڈیمانڈ تھی کہ ہمیں البیک بنانا سکھائیں البیک سعودی عرب میں بہت مشہور ایک فرینچ فرائز ہے جو کنٹاکی چکن بناتے ہیں اور اس کے اندر اپنا جو اسپائسی سوس جو ہے وہ انجیکٹ کرتے ہیں اندر تو وہ آج ہم آپ کو بنانا سکھا رہے ہیں بہت سارے لوگوں کو بھئی آپ لوگوں کا انتظار ختم آج ہم آپ کو یہ بنانا اس کے اوریجنل طریقے سے سکھائیں گے تو اس کے لیے مجھے چاہیے ایک مرغی یہ مرغی لے لی میں نے ان کو میں حصوں سے کاٹ لوں گا جیسے ڈرم اسٹک لے لوں گا اور یہ میں نے چھوٹی مرغی لی ہے یہ تقریباً ہے 800 گرام to 900 گرام اور ہمیشہ میں چھوٹی ہی استعمال کرتا ہوں اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنا چھوٹا جانور ہوگا اتنی ہی اس کے گوشت کی جو ہے وہ اپنا ٹیسٹ جو ہے وہ بہترین ہوگا اب میں انہیں پارٹس میں کاٹ لیتا ہوں پھر آپ کو دکھاتا ہوں یہ دیکھیے میں نے کاٹ لی ہے یہ ہے ڈرم اسٹک اس کی اور یہ تھائی یہ سینہ اور یہ سینے کے ساتھ جو ہے ونگز کا حصہ اور یہ ونگ ٹھیک ہے اس طرح آپ نے اس کے 1 2 3 4 اور یہ 5 حصے کر لینے اب میں ان کو پانی میں ڈالوں گا یہ میں پانی ڈال رہا ہوں اس میں پانی کے بعد اس میں میں یہ نمک ڈال رہا ہوں یہ آپ 1 ٹیبل اسپون ڈال دیں نمک کا تھوڑا سا سرکہ یہ میں سرکہ تھوڑا سا اس میں ڈال رہا ہوں بس اور اس میں ڈلے گا گارلک پیسٹ یہ گارلک پیسٹ ڈال دیا میں نے اور اب اس کو میں مکس کر کے تقریباً 3 گھنٹے کے لیے اسے میں اسی پانی میں رہنے دوں گا یا آپ چاہیں تو اوور نائٹ بھی رکھ سکتے ہیں لیکن اگر جلدی بنانا ہے اور اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتاتا چلوں یہ دیکھیے یہ جو حصہ ہے پنجر اس کا یہ جو حصہ ہے اس کا یہ دیکھیے یہ میں نے اس میں نہیں ڈالا ٹھیک ہے یہ آپ رکھ لیں جب آپ چکن اسٹاک بنائیں یخنی بنائیں اس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں اس وقت کے تک کے لیے آپ اسے جو ہے وہ فریز کر لیں اب اتنی دیر میں میں یہ میرینیشن تیار کر لیتے ہیں ہم اس کے لیے مجھے 2 ٹیبل اسپون چاہیے دہی اور دہی میں آپ چاہیں تو پاؤڈر استعمال کر لیں میں گارلک اور جنجر کا پیسٹ استعمال کروں گا ایسے یہ دیکھیے یہ جنجر اور تقریباً 1/2 ٹیبل اسپون جو ہے میں نے گارلک لے میں ڈال رہا ہوں نمک حسب ذائقہ میں اسپائسی بنا رہا ہوں اس لیے میں اس میں ڈال رہا ہوں یہ لال مرچ یہ لیمن 1 ٹیبل اسپون 1 ٹی اسپون ڈالوں گا میں یہ کری پاؤڈر تھوڑی سی ہلدی میں نے آپ کو بتایا کہ میں یہ اسپائسی بنا رہا ہوں اس لیے میرے اپنے میں جو ہیں وہ استعمال کر رہا ہوں انگریڈینٹس سارے آپ چاہیں تو صرف کالی مرچ لال مرچ اور گارلک پیسٹ وغیرہ ڈال کے اسے کر سکتے ہیں تو اب میں نے اس میں ڈال لیا اب میں اس میں ڈالوں گا سریچا سوس بھی تھوڑا سا سریچا سوس یہ بھی تقریباً 1 چمچہ چھوٹا اب میں اس کو مکس کر لوں گا یہ دیکھیں میرینیشن تیار ہے اور اب ہماری چکن جو ہے اس کو 2 سے 2.5 گھنٹے ہو چکے ہیں اس میں پڑے ہوئے تو میں آپ کو اب میرینیشن کر کے تو چیک کرا دوں اب میں یہ پانی جو ہے یہ نکال لوں گا
अब हमने ये सिराचा सॉस हॉट सॉस ले लिया है, इसमें मैं थोड़ा सा ये देखें आधा चमचा गार्लिक का डाल के इसको मैं मिक्स कर लूँगा और फिर हम इसको इंजेक्शन के ज़रिए गोश्त के अंदर इंजेक्ट कर देंगे सॉस को। ठीक है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें इस तरह का इंजेक्शन जो है ये आम बाज़ार में मिल जाता है। नॉर्मली ये जो है ज़्यादातर जो परफ्यूमरी बनाते हैं उनके लिए भी बहुत मुफीद है ये। तो मैं इसमें इसको ऐसे करके इसमें मैं सॉस भर लूँगा। आप चाहें तो थोड़ा सा पतला भी इसको रख सकते हैं, पतला करके आप इसे भर लें। मैंने इस तरह इसको भर के अब मैं इसकी नोज़ल जो है ये आगे लगा दूँगा। इस तरह मैंने नोज़ल लगा दी और अब ये जो है गोश्त के अंदर मैं इसको अंदर तक ले जाऊँगा और डालते हुए जो है मैं इसे पीछे करता हूँगा ताकि गोश्त के अंदर तक सॉस जो है वो रच बस जाए। ये देखिए इस तरह, इसी तरह मैं यहाँ पे भी जाऊँगा ऐसे। और कोशिश ये कीजिए कि जब भी आप इसकी फिलिंग करें इस तरह इसे पीछे लाते जाएं, पहले एंड तक चले जाएं इस तरह। ये देखिए और इस तरह। और सबसे बड़ी चीज़ है आज आपने नोट की है वो ये कि ये देखिए मैंने जो है एक विदाउट स्किन भी लिया है। कई लोगों को स्किन नहीं पसंद आती तो उनके लिए मैंने कहा चलें एक जो है वो विदाउट स्किन भी बना के आपको दिखा देते हैं। ये देखिए इस तरह मैं सारों की फिलिंग कर लूँगा। अभी एक और भी आपको दिखा देते हैं। ये जो है ये थाई है, थाई के अंदर यूँ जाइए एंड पे गए डालते हुए पीछे आ जाइए ऐसे। और बहुत ज़्यादा भी ना हो, क्यों कि बहुत ज़्यादा हुआ तो बहुत ज़्यादा स्पाइसी भी हो जाएगा ऐसे। इसी तरह मैं सारों में डाल लूँगा। ये देखिए जैसे ये अपना सीना है, सीने के अंदर भी आपने ये देखे मैं एंड तक जा रहा हूँ, ये एंड तक गया यूँ डाल के। बहुत ज़्यादा नहीं डालना, हल्का हल्का सा ऐसे बस डाल के आपने इसको, क्योंकि मैंने इसके ऊपर भी मैरिनेशन जो है वो भी स्पाइसी है, वो भी गार्लिक ही है, तो इसलिए आपको बेहतरीन ओरिजिनल उसका मज़ा आ जाएगा अलबेक वालों का। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि दो हाथ आगे जाके मैं कहूँगा कि आपको उस वो भी आप भूल जाएंगे इसको खा के। और आप देखें मैं इसमें ये मैरिनेशन जो है ये डाल के इसको मैं अच्छी तरह मैरिनेट करके और इसे मैं रख दूँगा 1 से 2 घंटे के लिए। ठीक है, ये ज़बरदस्त। इसमें आपको टिक्के का भी मज़ा आएगा, अलबेक का भी मज़ा आएगा और सबसे ज़बरदस्त ये आपको शेफ़ अली हैदर की याद भी दिलाएगा जब भी आप, लेकिन हमेशा जब भी आप ये बनाएं और खाएं तो मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिए। आप लोगों की दुआएं और मेरी जो वीडियोस हैं उन्हें आप प्लीज़ शुरू से आखिर तक देखा करें ताकि मैं आपको बहुत आसान तरीके से हर चीज़ को बनाना सिखाता हूँ। मैं जो मुश्किल से मुश्किल है उसको भी बड़े ही आसान तरीके से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, अब ये मैंने मैरिनेट कर दिया, सही है। अब मैं इसको रख दूँगा 1 से 1.5 घंटे के लिए। अब ये मैरिनेशन चिकन देख लें पड़ा हुआ है, इसके साथ मैंने ठंडा पानी उसमें आइस डाली हुई है ये देखिए, ताकि ठंडा ठार हो पानी। और अब मैं इसमें डाल रहा हूँ ऑल पर्पज़ मैदा फ्लोर, ऑल पर्पज़ फ्लोर जिसे मैदा भी कहते हैं। इस मैदे में हम थोड़ी सी, हालांकि यहाँ पर टोटल हमने मैरिनेशन में दिया हुआ है लेकिन फिर भी इसका अपना एक स्वाद होता है, उसके लिए हम अब इसमें मैं डाल रहा हूँ ये नमक हसबे जायका, थोड़ी सी लाल मिर्च, आज तो भाई स्पाइसी स्पाइसी
चिकन अलबेक बनने लगी है। अलबेक चिकन, ये मैंने 1 किलो मैदा ले लिया था, उसके अंदर मैंने 1 टीस्पून जो है, बल्कि थोड़ा सा ज़्यादा ही चिली, टेस्ट टू सॉल्ट, सॉल्ट टू टेस्ट, और अब मैं ये डाल रहा हूँ ऑनियन पाउडर ऐसे, ये गार्लिक पाउडर, अब मैं इसको मिक्स कर रहा हूँ ऐसे, ये देखिए, ठीक है। इसको मिक्स करने के बाद अब जो मैरिनेटेड चिकन है वो मैं इसमें डालूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं इसकी हम ज़रा सी वो ठीक कर लें ऐसे। यहाँ से मैंने लिया चिकन, चिकन को मैं डालूंगा इसमें, इसमें अच्छी तरह इसको पहले करेंगे रब, सही है, और रब करने के बाद इसको इस तरह निकाल के हम एक दफ़ा इस ठंडे पानी में डिप कर देंगे इसको ऐसे, सही है। अब डिप करने के बाद हम इसे इसी तरह निकाल लेंगे ऐसे, और फिर हम इसको इसी आटे में डाल के इसे अच्छी तरह हम, ये देखिए, इस तरह करने से इसमें जो है बेहतरीन किस्म की वो आपकी, ये देखिए, साइडों से हल्का हल्का ऐसे मसलते भी जाइए हाथ से, ताकि इसमें क्रंच आ जाए, ये देखिए आ रहा है ना ऐसे, ये, और आप इसे आप झाड़ के साथ ही यहाँ रख लीजिए, इस तरह करके आप बनाते जाइए। ये देखें, यहाँ अंदर हमने सिराचा सॉस डाला हुआ है, फीलिंग की हुई है उसके अंदर, इंजेक्शन से इंजेक्ट किया था, और साथ ही हमने मैरिनेट किया हुआ है, ज़बरदस्त किस्म की स्मेल भी आ रही है। और ये देखिए, ये मैंने बग़ैर स्किन का लिया, इसका भी मेथड वही है, ठीक है। इसको हमने ऐसे किया, अब मैं इसको ये पानी में, ये गई भैंस पानी में, और अब मैं इसको निकालूंगा ऐसे। भैंस तो मैंने मजाकन कहा है तो मुर्गी ही। चलिए, ये देखिए, अच्छी तरह इसे हम इसमें करेंगे, और हाथ से हल्का हल्का इसको आप रब भी करते जाएं ऐसे, ये देखिए, सही है, ये आपकी। और दूसरी बात, सब्सक्राइब करना ना भूलिए मुझे, लाइक कीजिए, थम्स अप, और उसके साथ साथ आपकी जिस तरह, सबसे पहले तो मैं बताऊं आपको कि कमेंट्स लिखें, और ये जो है मुर्तज़ा भाई साहब, जिन्होंने तकरीबन मुझे 2-3 महीनों से कहा हुआ था कि अंकल आप मुझे ये अलबेक की रेसिपी भेजें, तो अलबेक की ये तो रेसिपी है, इसके साथ इसी का जो अपना सॉस है, जो गार्लिक सॉस है, थोमिया जिसे कहते हैं अरबी में, वो उसकी आप मेरी वीडियो देखिए, वो अलहदा से मैंने बनाई हुई है, उसके साथ आप इसे खाइए तो आप यकीन मानिए कि आप जो है वो इसका जायका जो है वो इमेजिन नहीं कर सकेंगे, इतना ज़बरदस्त उस थोमिया के साथ गार्लिक जो सॉस है उसके साथ इसका मज़ा आता है कि क्या बात है। आप भी कहने पे मजबूर हो जाएंगे, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, इट्स टू गुड। तो ये देखिए, हमारी चिकन तैयार हो रही है, देखिए, साथ ही मैंने ऑयल जो है वो मीडियम हीट पर रख दिया है, और इनको मैं डबल फ्राई करूँगा, एक दफ़ा तकरीबन 10 से 12 मिनट करूँगा, और उसके बाद सिर्फ 4 से 5 मिनट दूसरी बार करूँगा। तो उसके लिए आपको हम तरीका बताते जाएंगे कि किस तरह करना है, सही है। अब ये जो चिकन है, मैंने फिर वही हिसाब है इसका करके, अच्छी तरीके से आप इसको आटे में ऐसे, ये देखिए, सही है, बहुत ज़्यादा
लोग डबल डबल कोटिंग भी करते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है एक दफ़ा की उससे ये इनफ है, सही है? क्योंकि और इसको हमेशा ऐसे झाड़ लीजिए ताकि आप जब ऑयल इस्तेमाल जो करेंगे वो भी आपका सही रहे। ये देखिए, अब यही इसी तरह से मैं ये सारे पीसेस तैयार कर लूँगा और फिर आपको फ्राई करना बताऊँगा। ये देखिए बहुत ठंडा पानी है, बहुत ठंडे पानी में इस तरह, और उसके साथ ही जब आप इसको आटे में डालेंगे तो इसका ज़बरदस्त कोटिंग शुरू हो जाएगी। अब मैं ये तेल गरम, जो मीडियम तेल गरम है उसमें मैं ये इस तरह ये देखिए डालता जाऊंगा। ये देखिए ज़बरदस्त क्रिस्प बन रहा है, वाह! ये आप यकीन मानिए कि जो आप दुकानों पे जाके खाते हैं उससे ज़बरदस्त ये घर में बन रहा है। आपको जब ये आप घर में बना के खाएंगे आपको बाहर का मज़ा ही नहीं आएगा। इस तरह अब मैं इसे, चलो ये देखिए मुझे तकरीबन 5 मिनट हो गए, 2 से 3 मिनट मैं और रखूँगा। 8 मिनट के बाद फिर हम इसे 5 से 6 मिनट के लिए बाहर निकाल के कूल होने देंगे और उसके बाद भी इसको दोबारा हम फ्राई कर लेंगे, डबल फ्राई हो जाएगा और फिर ये क्रिस्पी रहेगा और आप भी क्रच क्रच करके खाएं। ये देखिए अब मैं इसको इसमें से निकाल के 5 मिनट का इसको मैं दूंगा टाइम अलबैक को। ये देखिए मुर्तजा साहब इस तरह तैयार हो रही है, और सॉरी टू लेट, आपको बहुत लेट पता लग रहा है, बस टाइम ही आज मिला इसको बनाने का तो इसलिए। ये देखिए ज़बरदस्त किस्म की इस तरह इनको निकाल लेंगे बस। ये देखिए ये जितनी देर में हम उसको थोड़ी देर के लिए छोड़ेंगे इतनी देर में हम ये दूसरा जो है दूसरी चिकन ये भी डाल देते हैं, ठीक है? ऐसे जैसे मैंने आपको बताया चिकन अगर बड़ा है तो 10 मिनट आपने फ्राई करना है और बाद में 5 मिनट 15 मिनट पूरे मीडियम हीट पे, सही है? और अगर छोटा है चिकन है तो उसे आप 8 मिनट और 5 मिनट ये अगर आप रखेंगे तो आपकी चिकन जूसी भी रहेगी और गल भी जाएगी अंदर तक। और अब हम ये बनने देते हैं। देखिए ये दूसरा पोर निकालने लगा हूँ तो ये हम पहले डालेंगे इसलिए मैंने ये अलग रखा था। अब जो है इसको हम यहाँ पर ऐसे रखते हैं और ये वाली जो हैं इनको हम निकाल के थोड़ी देर के लिए, क्योंकि इसे भी टाइम चाहिए तो हम इन्हें यहाँ रख देते हैं।
अच्छा थोमिया का मैंने आपको बताया, प्लीज़ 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 थोमिया की मेरी गार्लिक पेस्ट जो है अलबेक वाली, वो आप वीडियो देखिए, थोमिया के नाम से वो है और वो देखिए। इसलिए मैं नहीं सामने आपके अब बना रहा टाइम की वजह से भी, और क्या नाम है कि आप मेरी वो वीडियो देख लेंगे, आपको सारा पता लग जाएगा कितनी जल्दी और कितनी ज़बरदस्त थोमिया पेस्ट, गार्लिक पेस्ट जो है वो बनती है। तो ये देखिए, इनको अब मैं थोड़ी देर के लिए यहाँ रखता हूँ और इतनी देर में मैं पहली जो मैंने निकाली थी चिकन वो इसमें डाल के और 4 से 5 मिनट के लिए बनाऊंगा। ये हमारा डबल फ्राई फ्राइड चिकन तैयार हो जाएगा, सही है ऐसे। तो अब है टाइम टू टेस्ट, हम टेस्ट करते हैं। ये देखिए इतनी क्रिस्पी है कि ये देखिए। उसके बाद अब मैं आपको खा के बताता हूँ ऐसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जूसी टेंडर, और ये देखिए सॉस, ये अंदर सॉस है सिराचा सॉस, ज़बरदस्त अलबेक से भी। और मैं हमेशा जिस तरह कहता हूँ कि इट्स टू गुड। एक मिनट ज़रा एक बाइट ले लूँ, इतनी मज़ेदार है। ये देखिए सॉस, माशाल्लाह। बनाइए घर में, खुद भी खाइए। मुर्तज़ा आपने बहुत इसरार किया, शाहिन साहब आपने भी बहुत इसरार किया, खालिद साहब आपने भी, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया लाइक करने का। और प्लीज़ मुझे मेरी वीडियो एंड तक देखा करें ताकि आपको रेसिपी का सही पता लगे। दूसरा सबसे बड़ी बात, लाइक कीजिए, थम्स अप दीजिए, कमेंट्स कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए और अपनी रिक्वेस्ट इसी तरह मुझे बताते रहिए। मैं आपको इंशाल्लाह इसी तरह आसान तरीक़ों से रेसिपी बनाना सिखाता रहूँगा। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहन भाइयों का, दोस्तों का, माँ बाप का और बीवी का सबका बहुत बहुत ख्याल रखिए। Oh, oh, oh.